हेलो दोस्तों, आज मैं आपको दिखा रही हूँ पोमोग्रेनेट कट करने का इजीएस्ट वे और आई कैन से बेस्ट वे। इसके थ्रू ना एक भी बीज कटते नहीं है और ना सारे सीड्स जो है वो इजीली एक्सट्रैक्ट हो जाते हैं। तो ना इनके मिडल को हल्का सा, इनके पील को ही बस कट करना है चाकू से। पूरा अनार को एकदम थ्रू आउट नहीं कट करना है, हल्का सा पील देखे ना जैसे मैंने कट किया वैसे ही करना है। और उसके बाद इसके सारे सीड एक्सट्रैक्ट कर लेना है। इनके सीड ना इजीली एक्सट्रैक्ट हो जाते हैं, पर इसका एक तो ड्रॉबैक है, इसको ऐसे निकालने से ना कभी इसके जो भी रस या फिर जिससे भी ना हाथ और नाखून के आसपास ना काले काले हो जाते हैं। ये बड़े अच्छे नहीं लगते। आप बताना आपके भी होते हैं क्या? थैंक यू दोस्तों ये व्लॉग देखने के लिए।